हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सबका मेरे ब्लॉग में। तो आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करें बहुत अच्छे होंगे। तो देख सकते हैं मेरे हाथ में कुछ है, तो चलिए इसमें धोएंगे और आप लोग को दिखाएंगे कि यार क्या चीज़ है। तो पन्नी को हम फाड़ देते हैं। तो यहाँ पे फाइनली हम फाड़ दिए। अब इसमें हम रख लेते हैं। देख सकते हैं ये है मीट खस्सी का। तो इसमें अब हम पानी रखते हैं और धोएंगे बढ़िया से। तो फाइनली इसमें हम पानी रख लिए, देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए सबको खूब अच्छे से साफ से धोते हैं। तो यहाँ पे सब तोड़ लेते हैं जो बड़ा बड़ा है इसको, और सबको खूब बढ़िया से धो देते हैं खूब अच्छे से। तो चलिए इसमें कुछ नहीं है, बहुत साफ से धोया हुआ है, फिर भी तोड़ देते हैं। और ये देखिए टूटने वाला नहीं है और ये कटाता है। तो चलिए इस प्लेट में हम निकालते हैं धो के। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, बहुत बड़ा बड़ा है। और ऐसा ही धोया जाता है मीट को। ये है खस्सी का मीट है। तो चलिए सबको खूब साफ से ऐसे ऐसे करके धो देते हैं। और ये क्या चीज़ है, तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक एक करके सबको धो लिए खूब साफ से, खूब बढ़िया से धो लिए हैं। अब इसको हम इसमें रख देते हैं। अब हम पानी को फेंक के आ रहे हैं, तो फिर से एक पानी से धोएंगे। तो चलिए, तो यहाँ पे उजरना देख सकते हैं हम फाइनली पानी फेंक के चलाए हैं और एक पानी से और धोएंगे। और ये बहुत ज़्यादा, तो देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे हम धो रहे हैं फिर से एक पानी से, तब जाके ये साफ होगा। तो खूब अच्छे से इसको अब एक पानी से खूब कस के धो लिए हैं। तो सबको अब धो लेते हैं ऐसे। और ये जितना देर पानी में रहेगा उतना देर ये फूल जाएगा। फूल गया है, पानी में कितना लग रहा था। चलिए हम सबको धो के ऐसे करके निकाल लेते हैं। और चलिए बनाते हैं इसको, पहले धो के खूब साफ से। तो यहाँ पे फाइनली दोनों ये चीज गिर गया है। तो चलिए धो रहे हैं और पानी का फेंक जाते हैं। तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं फाइनली हम तो आप यहीं पे ठहरा रहिएगा। तो चलिए आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में।